तो हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग वीडियो। आई होप आप लोग मस्त और स्वस्थ होंगे। तो आज फ़िलहाल हम लोग आए हुए हैं गोरखपुर जू देखने के लिए। और इस जू का पूरा नाम है अशफाक उल्लाह खां प्राणी उद्यान केंद्र गोरखपुर। और यहाँ पे अभी हम लोग टिकट निकलवाने आए हैं और हम लोग 2 लोग थे और पर पर्सन के हिसाब से 50-50 रुपये लिए और 100 रुपये हमें देना पड़ा। चलो टिकट लेके अब अंदर चलते हैं और वहाँ पे देखते हैं कौन कौन से जानवर देखते हैं। यहाँ पे एक डमी स्ट्रक्चर रखी गई है इस पूरे जू की। इसके ऊपर देखो कितने ज़्यादा स्क्रैचेस पड़े हैं जो कि स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं दे रहा है, काफ़ी गंदा हो चुका है। तो गाइस, आप सबको एक चीज़ बता दूं कि यदि आप नौका विहार कभी आ रहे हो तो इस जगह पे आना मत भूलना, क्योंकि ये नौका विहार से थोड़ी ही दूर पर स्थित है। तो गाइज, आप लोग देख पा रहे होंगे कि इन पिंजरों में अलग अलग प्रजाति के पक्षी लाकर रखे गए। इनमें से एक देसी तोता भी है जो कि हमारे आसपास देखने को मिल जाता है, लेकिन अब वो भी धीरे धीरे करके दिखाई नहीं दे रहे हैं, बहुत कम ही दिखाई देते हैं हम लोग को। और गाइज, यहाँ पे देखिए, देखो बैठा है भालू और दो हैं, एक ये बम्बू के अंदर और एक बाहर घूम रहा है। तो गाइज, आप लोग ये जो जानवर देख रहे हो इसे गैंडा कहते हैं और इंग्लिश में इसे राइनोसोर्स कहते हैं। और आप सबको बता दें कि इसकी जो खाल होती है बहुत ही कठोर होती है।
गाइस हम लोग यहाँ पे आए थे बटरफ्लाई देखने के लिए कि हम लोग के साथ स्कैम हो गया और हम लोग एक भी बटरफ्लाई यहाँ पे देख नहीं पाए। केवल ऐसे दीवारों पे टंगी हुई कुछ बटरफ्लाई देखे जो कि तस्वीरों में थी और उनके बारे में कुछ इंस्ट्रक्शन लिखे गए थे कि किस तरह से इनका ग्रोथ होता है। सभी जगहों में से सबसे प्यारी जगह ये मुझे लगी। यहाँ पे छोटे छोटे बहुत तरह की मछलियों के सैंपल रखे गए थे यहाँ पे लाकर, और देखो आप लोग भी आगे कितने तरह की है यहाँ पे। और भाई लिटरली बताएं आप सबको बहुत ही प्यारी लगेगी ये सारी मछलियों को देखने में, और इनके नेम्स भी ऊपर लिखे गए हैं, ध्यान से देखिएगा। तो गाइज़ आज का वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, मिलते हैं फिर एक नई जगह को एक्सप्लोर करते हुए। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने रिलेटिव के पास, अपने यार दोस्तों में। टेक केयर, बाय बाय।